छोटी मुझे पकड़ कर दिखाओ। स्कूटी? मामा मामा मुझे भी स्कूटी चाहिए। बेटा ये लो, तुम डॉल से जाकर खेलो, स्कूटी नहीं है मेरे पास। नहीं मुझे स्कूटी ही चाहिए। ओह तो छोटी को स्कूटी चाहिए, मैं छोटी के लिए स्कूटी बना दूंगा। ये लकड़ी सही रहेगी। अब जल्दी से इस पर डिजाइन ड्रॉ कर इसको काट लेता हूँ और अब इस तरह से जोड़ लेता हूँ। अब बारी है इसमें रंग करने की। लो तैयार हो गई। मामा ये देखो। वाह शाबाश बेटा। छोटी आ जाओ इस पर खेलते हैं। वेरी गुड छोटी। ए जी देखो मुझे।